हे गाइस व्हाट्सअप, कैसे हैं आप सभी लोग। आई होप यस आप सभी को मस्त सुन रहे और स्वस्थ सुन रहे हैं। तो आज के इस वीडियो में दिखाने वाला है आप सभी को मिक्सी के बारे में। ये क्या है तो मिक्सी में क्या प्रॉब्लम हो रहा है कि आवाज़ कर रहा है, मिक्सी चल रहा है बट ये आवाज़ कर रहा है। तो मैं आज सभी को डिटेल देने वाला हूँ मिक्सी के बारे में। देखिए यार, ये मैं इसे लाइन डाल दिया हूँ। देखिए ये देखिए मैं चला रहा हूँ। देखिए इसे क्या प्रॉब्लम है कि मिक्सी चालू है बट ये आवाज़ कर रहा है। जैसे कितना गंदा आवाज़ कर रहा है। तो देखिए यार सभी लोग इसमें क्या प्रॉब्लम है। इसका आवाज़ कर रहा है, ये मिक्सी चल रहा है बट ये आवाज़ कर रहा है। तो इस तरह प्रॉब्लम है, जैसे बूस्ट का प्रॉब्लम। तो ये कपलिंग को पहले मैं खोल लेता हूँ। ये कपलिंग को पहले बाहर निकाल लेना है। इस तरह ये खपाने वाला पूछ वाला कपलिंग है। देखिए यार ये निकल जाए। देखिए ये पूछ वाला कपलिंग था इसमें लगा हुआ। इसमें लगा हुआ था पूछ वाला कपलिंग दे सकते हैं। ये पूछ कपलिंग मैं निकाल दिया हूँ। और इसमें देखिए हल्का देखिए ये ढाक कर दे सकते हैं, दिखता हो वीडियो में। देखिए यार ये पूरा ढाक रहता है, ये इसी चलते ये आवाज़ कर रहा है। देखिए सब बूस्ट तो चेंज कर देते हैं, बूस्ट इसमें रहता है। तो मैं आज दिखाता रहता हूँ आप सभी के इस वीडियो में कि मिक्सी का बूस्ट को किस तरह चेंज करते हैं, क्या प्रॉब्लम, कैसे आवाज़ कर रहा है, क्या है। तो इस वीडियो में लास्ट में बने रहें, देखें वीडियो। तो देखिए इसका मैंने ढक्कन खोल दिया हूँ। अब बूस्ट ज़्यादा जाए ख़राब क्यों होता है, आवाज़ क्यों आता है, आवाज़ आता है जार जो होता है ये वाला जार, इससे पानी जो लीक कर रहा है तो पानी पूरा इसी में घुसता है। देखा था पूरा पानी था इसमें आंस जाए, इसे पानी से गैस इसमें आंस दे सकते हैं। तो पानी घुसने के कारण गैस बूस्ट का जल्दी ख़राब होता है। तो जार का ये पानी यहाँ पर चू रहा है, तो इस तरह सब सभी। तो ये रहा गया मोटर, ये मोटर पर मैं खोल लेता हूँ उससे बाद। तो देखिए यार इसका मैंने ये कनेक्शन सब तो यहाँ से हटा दिया स्विच से। अब ये मोटर देखिए यार, इसमें 4 स्क्रू लगा हुआ है। जैसे 4 स्क्रू मैं खोल लिया हूँ, देख सकते हैं 4 स्क्रू मैं खोल लिया हूँ, ये चारों को। जैसे अब इसे यार मैं यहाँ से उठाता हूँ। जैसे ये देखिए आराम से जैसे उठाएँ इसे। तो देखिए यार ये मेरा मोटर जैसे यार निकल गया। जैसे मोटर ये है। तो इस तरह यार जैसे इधर का जो बूस्ट होता है, ये साइड का बूस्ट देखिए ख़राब है, ये साइड का ठीक रहता है। इधर कार्बन साइड जो बूस्ट होता है ये जल्दी ख़राब नहीं होता है। ये जल्दी ख़राब इसलिए होता है कि पानी पड़ता है, जाल का पानी छूता है ना यार, तो उसका वजह से ये बूस्ट ख़राब होता है। जैसे यार ये पूरा ढाक कर देते हैं और उससे दिखता हो रहा है पूरा प्ले हो रहा है। तो मैं इसे ये वाला बूस्ट चेंज करता हूँ। तो पहले ये बूस्ट चेंज करने से पहले ये मोटर खोल लें। बूस्ट चेंज करने से पहले ये बूस्ट चेंज करने से पहले मोटर खोल लें। अब मोटर खोलने से पहले ये कार्बन ये मोटर खोलने से पहले ये आपको कार्बन खोलें। कार्बन खोलने से बाद ये 8 नंबर बोल्ट है, इसे खोलें। तो पहले मैं कार्बन खोलता हूँ इसका, ये कार्बन निकालता हूँ यहाँ से। तो देखिए ये कार्बन मैंने खोल दिया हूँ, कार्बन पूरा सही है, कार्बन खोल लेगा। अब ये 8 नंबर बोल्ट मैं खोलता हूँ यहाँ से। तो देखिए यार ये बोल्ट मैंने 8 नंबर जो है लंबा बोल्ट खोल दिया हूँ। कार्बन यहाँ खोल दिया हूँ। अब गैस ये आराम से इसे बाहर खींचें, ये बाहर आ जाएगा। तो देखिए यार ये वाला मेरा इसे बॉडी बाहर मैं कर दिया हूँ। देखें ये वाला जो गैस बूस्ट है, देख सकते हैं पूरा पानी से ये ख़राब होता है, पूरा पानी घूस से पूरा ख़राब हो गया है। तो ये वाला गैस इधर वाला बूस्ट को हम लोग चेंज करना है, पीछे साइड वाला तो बूस्ट चेंज करना है। जो कार्बन साइड वाला बूस्ट गैस वो ख़राब नहीं होता है, ये बूस्ट सही है। ये वाला बूस्ट चेंज कर, तभी आवाज़ कर रहा तो पीछे वाला बूस्ट जो है चेंज कर दे। तो मैं इसे निकालता हूँ गैस। बूस्ट निकालने के लिए ऐसा वाला पंचू ले ले, पंचू से जैसे मारे गया ये बूस्ट आपको आराम से जैसे इस तरह निकल जाएगा। मैंने मारा, ये बूस्ट निकल गया है। ये रहा गैस बूस्ट। तो देखिए यार ये बूस्ट और ये इसका लॉक, ये लॉक पकड़ से रखता है, ये लॉक दोनों में निकाल दिया हूँ। देखिए यार ये बूस्ट मैंने यहाँ डाला, मैंने हमारा आराम से घुस जा रहा है। और यहाँ देखिए यार वीडियो में ये पूरा प्ले है, देख सकते हैं दिख रहा है गैस। देखिए यार तो पूरा प्ले बूस्ट है, देखिए पूरा ये हिल रहा है। मैंने इसका बूस्ट पूरा ख़राब रहा है। ये बूस्ट को और ये लॉक, जब भी बूस्ट चेंज करेगा तो ये लॉक भी चेंज कर दे। लॉक ख़राब नहीं होता है, ये लॉक गैस ख़राब नहीं होता है। जब भी अब इसका बूस्ट को चेंज करते हैं लॉक को, जाहिर बात है कि लॉक को भी चाहे चेंज कर दें, क्योंकि ये बाद में ये जानते हैं ये पत्ती ये टूट जाएगा ना, तो ये बूस्ट जो है ये हिलने लगेगा, पूरा यहाँ प्ले हो जाएगा। यहाँ प्ले नहीं होगा बट यहाँ प्ले हो जाएगा। इसलिए जब भी बूस्ट जाए चेंज कर रहे हैं बूस्ट, लॉक भी चेंज कर देता। मैं अभी दोनों चेंज करने वाला हूँ, जैसे आपका वीडियो। तो देखिए यार ये नया मैंने बूस्ट ले लिया, नया लॉक ले लिया। जैसे ये पुराना लॉक, पुराना बूस्ट, ये दोनों में इसमें गैस बूस्ट लगता है 048 दे सकते हैं। नंबर लिखा हुआ रहता है, उसे दिखता होगा। जैसे यहाँ लिखा हुआ है 048, जैसे वीडियो में दिखता हुआ था वीडियो। तो ये बूस्ट को मैं अब गैस यहाँ डालूँगा। ये बूस्ट मैं नया लगा रहा हूँ अभी।
तो गैस इसे लगाने के लिए यहाँ यहाँ गद्दा है, गद्दा ज़रूरी है, रुआ का रहता है, इसमें रहना चाहिए। इसे यहाँ रख देना है गैस, इसे रख के ये वाला इसको यहाँ प्रेस कर देना है, दबा देना है, ये आपको रखिए ठप जाएगा। इस तरह पेस्टा से आपको दबाने का कुछ नहीं है, तो पेस्टा से पेस्टा सीधा रख के इसको मारे घुस जाएगा। तो मैं इसलिए से मैंने नया बूस नया लॉक दोनों मैंने चेंज कर दिया। ये देखिए पुराना लॉक पुराना बूस, मैंने बूस तो यहाँ रखा, लॉक को रखा, ये पेस्टा से जैसे यहाँ मारना है, बस आपको साइड से प्लास से यहाँ ठोकना है, ये आपको आराम से बैठ जाएगा। तो मैंने ये बैठा दिया गैस, अब मैं इसे यहाँ लगाता हूँ गैस, ठीक है। तो देखिए यार फाइनली मैंने इसका बूस्ट चेंज कर दिया हूँ, ये पूरा फिट फाट कर दिया हूँ। अब ये 8 नंबर नट मैं यहाँ और यहाँ लगा टाइट करता हूँ, फिर कार्बन डालता हूँ गैस। देखिए यार इस तरह दोनों बोल्ट में लगा दिया हूँ, देखिए ये पूरा फ्री है, देखिए पूरा फ्री है। अब इस तरह कार्बन डालता हूँ, कार्बन का इस तरह डालना है, बस ये जो है गैस इसे यहाँ डाल देना है, इसे डालना है गैस कार्बन को, और इसको इसे दबा देना है, दबा के ये लॉक को यहाँ घुसा देना है। तो देखिए ऐसा कार्बन डाल दिया, नट टाइटर जैसा कंप्लीट हो गया। अब मैं इसको बॉडी में सेट करता हूँ, ये बॉडी में सेट करता हूँ, तो इसे उठा के यहाँ डालता हूँ गैस। तो इस तरह गैस इसमें रख के ये रबर में डाल देना है, खपा देना है, इसे पूरा खप के हिल नहीं रहा है। अब इसको गैस अब इस ये ढक्कन इससे ऊपर रख के फिट कर देना। तो देखिए यार इसे लगा देना है, ऐसे लगाने के बाद यार इसे पकड़ के इसे उलटना है, इसे उलट के फिर इधर से इसका स्क्रू टाइट होगा। तो देखिए इसे मैं पलट दिया हूँ। अब ये चारों स्क्रू मैं इसमें टाइट करता हूँ, ऐसे सकते हैं। तो देखिए यार मैंने चारों लगा तो स्क्रू, तो इसे यार पूरा फुल टाइट करें, ये लूज रहेगा तो क्या होगा, लूज रहने पर पूरा हिलेगा और मोटर हिल जाएगा। इसे फुल टाइट करें इसे ये स्क्रू को। तो देखिए यार इसका जैसा कनेक्शन था सेम कनेक्शन मैं कर दिया हूँ, सब डाल दिया हूँ डैच। ये फाइनली टाइप पूरा ये मेरा मिक्सी कम्प्लीट हो गया। अब मैं इसे ढक्कन को बंद करता हूँ। ये रहती है ढक्कन, तो मैंने इसे बंद कर दिया, इसका ढक्कन मैंने बंद कर दिया। अब इसे मैं दिखाता हूँ चला के आप सभी को, देखिए। तो ये रहा गैस, अब मैं गैस इसे चला के दिखाता हूँ। ये रहा, मैंने इसमें लाइन डाल दी गैस, लाइन डाल दिया। अब मैं गैस इसे चला रहा हूँ। तो देखिए गैस आप सभी, अब बिल्कुल और गैस इसमें आवाज़ नहीं है, जैसे नया की तरह इसमें अब आवाज़ आ गया। इसमें प्रॉब्लम था गैस ये बूस्ट का वजह से गैस ये पूरा फैल हो गया था। तो इसका वजह से गैस ये मिक्सी चला रहे थे तो पूरा ज़्यादा आवाज़ कर रहा था, खाली छोटे सा आवाज़ कर रहा था। तो इसलिए गैस इसका बूस्ट को मैंने चेंज कर दिया। और देखिए फाइनली देखिए अब इसका आवाज़ देखिए पूरा एकदम स्मूथ आवाज़ आ गया। सब इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, ये मिक्सी में फाइनली गैस ये बन गया है, कोई प्रॉब्लम नहीं। इसका प्रॉब्लम है बूस्ट का। वीडियो समझ में आया होगा, मैं दिखाया गया आज के इस वीडियो में मिक्सी के बारे में। मिक्सी में जो आवाज़ कर रहा था, प्रॉब्लम कहाँ से दूर करें, इसका प्रॉब्लम दूर करने के लिए ये बूस्ट को मैंने चेंज कर दिया। तो ये बूस्ट चेंज करने के लिए मिक्सी में पूरा ऊपर तरह से मेरा मिक्सी बन गया। और होप गैस अब सभी में वीडियो पसंद है, वीडियो लाइक करें, सब्सक्राइब करें। मिलते हैं इसी नेक्स्ट वीडियो में, आप नेक्स्ट वीडियो।